अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इंसान की इस नफ्सियात का जिक्र किया है और लोगों के इस बात को अल्लाह ताला ने सूरह नजम के अंदर इस तरह बयान किया है। फरमाया फला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को सुथरा न बताओ, अपनी पाकीज़गी का खुद बयान न करो। फरमाया हुआ अअलमु बिमनित्तका, अल्लाह बेहतर जानता है परहेजगारों को, उसे परहेजगारों की ज्यादा खबर है। तुम ना बताओ कि जब से बड़ा हुआ हूं नमाज नहीं छोड़ी, तुम ना बताओ कि मैं बहन भाइयों को मैंने ही पाला है, तुम ना जिक्र करो कि फलाने को रोटी मैंने खिलाई, तुम ये बात ना करो कि फला आदमी के साथ मैंने नेकी की थी। हुआ अअलमु बिमनित्तका, अल्लाह को बेहतर पता है मुत्तकी